एक घने जंगल में सभी जानवर खुशी से रहते थे। वहां शेर जंगल का राजा था, लेकिन वह सबके साथ न्याय करता था। एक दिन जंगल में आग लग गई। सारे जानवर घबरा गए और इधर-उधर भागने लगे। तभी एक छोटी सी चिड़िया अपनी चोंच में पानी भरकर आग बुझाने लगी। बाकी जानवर हंसने लगे, लेकिन चिड़िया ने कहा, अगर हम सब मिलकर कोशिश करें तो आग बुझ सकती है। ये सुनकर सब जानवर साथ आए और मिलकर आग पर पानी डाला। थोड़ी ही देर में आग बुझ गई। सबने सीखा, एकता में शक्ति है।